तो दोस्तों क्या हुआ जब ये बिल्ली हग रही थी, तब एक लकड़बग्घे ने मिसाइल से उसको हवा में उड़ा दिया और उसे ऐसे देखकर हंसने लगा। फिर उसे एक पेड़ से बांध दिया और कहा कि अपने पति को बुलाओ। उस बिल्ली ने उसके पति को सारी बात बताई। फिर उसका पति मेकअप करके आता है। उसकी इतनी गंदी शक्ल देखकर लकड़बग्घा उल्टी कर देता है। फिर बिल्ला अपने असली रूप में आता है और उसको खूब मारता है। फिर जब लकड़बग्घा मर जाता है, बिल्ली उसकी चमड़ी को कलर करके दोनों के लिए कपड़े बनाती है और लास्ट में दोनों खुशी से नाचने लगते। फिर भी किसी ने वीडियो को लाइक नहीं किया।